भैया, ओ भैया, आप यहाँ पे क्यों खड़े हो? यहाँ पर क्यों खड़े? कब से आपको देख रहा हूँ। खड़े हैं? हाँ, इसके लिए खड़े हैं क्योंकि ट्रेन हम खरीद लिया हूँ। ये ट्रेन क्या चूतिया बना रहे ट्रेन हो? हम खरीद लिया हूँ 12,03,90,3 करोड़ रुपया हम खरीदा हूँ। हालत से दिखने में फटीचर दिखते घर जा यार रहा हूँ कुछ भी हमारे मतलब। लिए स्पेशली अभी देखना चलेगी और रुकेगी। अब तुम चुटिया लाड़ यहाँ क्या कर रहे हो बे? नहीं, हम पूछ रहे भैया, हम तो कुछ भी, आप झूठ क्यों बोल रहे हो यार? सच बोलो, क्या कर रहे हो यहाँ पे? भोसड़ी के जब देख रहे हो इतना बड़ा बोर्ड में चर्चगेट लिखा है माधवपुर, पूछ रहे कहाँ जा रहे हो? चर्चगेट जा रहे हो? वीडियो बनाओगे तुम? नहीं, कभी नहीं, बंद कर।